हो गया बात है ना। ठीक है अब इधर से हो कैसे कर लेते हो वो जिम जिम जा। अब देखो ये रैक तो बहुत अच्छी लग रही है। अब सब हाँ, अच्छा लगेगा। seriously, आज आप हाँ। बहुत अच्छे से सोओगे। रिलैक्स लग रहा है। ठीक है हाँ अब रिलैक्स तो लग सारी रहा है। चीज समझ में आ गई। टेक योर मोमेंट, एंजॉय इट। फर्स्ट टाइम इट रियली लुक्स नाइस। फर्स्ट एक्सप्रेशंस आर ऑलवेज द बेस्ट। हाँ बहुत अच्छा लग रहा है सीरियसली। थैंक यू वेरी मच। थैंक थैंक यू। यू सो मच फॉर ट्रस्टिंग मी। ट्रस्ट अभी सीरियसली बहुत अच्छा लग रहा है। नेक वाला तो लिटरली आउटस्टैंडिंग, इतना गुड फील हो रहा है। अभी तक मेरी मूवमेंट नहीं थी। हाँ आपने कपिंग थेरेपी की, नीडल थेरेपी की, हाँ तो उसके बाद